Hey guys, welcome back to Easy Way of Learning by Amit Rai. Today I am a guide and friend. Amit Rai is here to discuss with you short summary of packing. जी हाँ दोस्तों, पैकिंग चैप्टर जो कि क्लास 9 की इंग्लिश की बुक है Beehive, उसका चैप्टर नंबर 7 है पैकिंग। ठीक है, उसके हम शॉर्ट समरी यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि इनमें से कौन कौन ऐसे करेक्टर हैं जिनके बारे में पूरा चैप्टर जो है बना है और कौन है इसका ऑथर। ठीक है, और ये चैप्टर में क्या महत्व रखता है अपने आप में, इसका कोई इंपॉर्टेंस है, उस पैकिंग चैप्टर के बाद हम यहाँ पे समरी डिस्कस करने वाले हैं। बिल्कुल शॉर्ट समरी है, बिल्कुल हिंदी में समरी होगी। सिंपल आपको एक कहानी की तरह आपको समझाऊंगा और आपको पूरी कहानी याद हो जाएगी। ठीक है, और एग्जाम में आपको पूरा समझ आएगा, एग्जाम तक क्लियर हो जाएगा और आप क्वेश्चन आंसर के आराम से कर पाओगे अगर आपने वीडियो पूरा देखा। ठीक है, अगर मेरी कहानी जो बता रहा हूँ पैकिंग चैप्टर की, उस कहानी को अगर आपने पूरा सुना तो आपको पूरा पैकिंग चैप्टर क्लियर हो जाएगा, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक भी करते रहें वीडियो को। ठीक है, इस चैनल पे जितनी वीडियो हमारी है उस सब वीडियो को आप देखें और लाइक करें और साथ में सब्सक्राइब कर दें हमारे चैनल को। ठीक है दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं पैकिंग चैप्टर। तो इसमें हमारे 3 कैरेक्टर होते हैं। ठीक है, पहला कैरेक्टर जेरोम, जॉर्ज, हैरिस एंड 3 फ्रेंड थे और एक चौथा कैरेक्टर हमारा होता है डॉग। ठीक है, 3 ह्यूमन कैरेक्टर होते हैं और एक एनिमल होता है यानी कि डॉग। ठीक, तो जेरोम, जॉर्ज एंड हैरिस तीनों होते हैं बहुत अच्छे दोस्त होते हैं, फ्रेंड होते हैं, बॉस बहुत अच्छे फ्रेंड होते हैं। ठीक है, तो अब इसमें क्या होता है कि भाई जेरोम एंड जॉर्ज एंड हैरिस तीनों को ना कहीं जाना होता है। भाई साहब कहीं जा रहे हैं, पैकिंग कर रहे हैं, वहां जाने की उनको पैकिंग करनी होती है, कहीं ट्रिप पे जा रहा था अगले दिन। ठीक है, तो पैकिंग चल रही होती है उनके घर पे। ठीक, तो जेरोम बोलता है रुक जाओ, जॉर्ज और हैरिस को बोलता है रुक जाओ, आज की पैकिंग मैं करूंगा। जेरोम ने बोल दिया। ठीक है, अब जॉर्ज और हैरिस खुश हो गए, हो मजे आ गए, आज जेरोम पैकिंग करेगा, हम फ्री में जाएंगे और हम फ्री में इसको बस देखेंगे खाली ऐसे। ठीक है, लेकिन जेरोम ऐसा नहीं सोच रहा था, जेरोम चालाक था। वो कह रहा था भाई जॉर्ज और हैरिस से ना मुझे अपना काम करवाना है। जेरोम सोच रहा था ना कि मैं इनके ऊपर ऑर्डर दूंगा इनको कि भाई ऐसे पैकिंग करो, ऐसे अरे इस सामान को तो रखो पहले, ऐसा जेरोम सुनो मैं इनको ऑर्डर दूंगा। लेकिन जॉर्ज हैरिस का समझे कि जेरोम कह रहा मैं खुद ही करूंगा पैकिंग। तो जेरोम और जॉर्ज की दोनों की क्या थी, सोच अलग थी। ठीक है, अब जेरोम भाई जब जॉर्ज ने बोला तो ठीक है तुम ही कर ले पैकिंग, जेरोम को लगता है ना ये सारा काम मेरे से करवाने वाले हैं, तो जेरोम तो कर देता हूँ, कोई बात नहीं, कर ही देता हूँ मैं, काम क्या हो गया। ठीक है, कर दी उसने पैकिंग करनी स्टार्ट करी। जैसे उसने सारी पैकिंग करी उधर से जॉर्ज भाई साहब आए। जेरोम भैया ना अपना जूते रखने भूल गए हैं। ठीक है, तो जेरोम बोलता है यार तुम जूते रखने भूल गए, चलो कोई बात नहीं, ठीक है चैन खोले, बैग की चैन खोली, देखा उन्होंने अरे इसमें जूता तो है पहले से ही। ठीक है वापस लगा तो चैन, क्या हो गया है पहले से, क्या हो गया। जॉर्ज भैया जैसे चैन लगाई उसने, जेरोम को खुद याद आया अरे मैंने कहीं बड़ा सर ने भूल तो नहीं किया इसमें। भाई अब बहुत बड़ी चीजें पड़ टूथब्रश तो, क्योंकि भाई रास्ते में जब भी जाएंगे जहां भी जाएंगे ब्रश तो करेंगे ना, वो दांत वाँत तो साफ करने सबकी प्राइमरी कंसर्न है, ये तो बदबू मारेंगे। ठीक है, चलो ठीक है बैग खोल के देखते हैं ब्रश होगी इसके अंदर कि नहीं है। देखा नहीं है, फिर पैक कर लिया, ब्रश को भी पैक कर लिया। ठीक, फिर जॉर्ज आया, हैरिस आया, उन्होंने बोला रुक जाओ जेरोम, हम दोनों भी तुम्हारी मदद करेंगे। जेरोम हो गया खुश, चलो ठीक है मेरे को मिले, चलो वापस आ गए दोनों मेरी मदद करने के लिए। तीनों मिलकर पैकिंग करने लग गए। जेरोम अपना साइड हट गया फिर। ठीक है, बाद में फिर जेरोम ने क्या देखा, जब हैरिस को पैकिंग करने देख रहा था वो, ठीक है जो मित्र था उसको देख रहा था पैकिंग करते हुए। ठीक है, जेरोम ने सोचा अरे ये तो बेवकूफ है, इसको पैकिंग करनी कहाँ आती है, क्या करेगा ये पैकिंग करके, कहाँ कर पाएगा ये पैकिंग को। ठीक है, वो मन में सोच रहा था भाई मुंह पे कैसे बोल सकता है, दोस्त को कैसे बोल देगा वो, पता ना पकड़ के मारेगा उसको फिर। ठीक है, तो जॉर्ज जेरोम ऐसे सोचा दिमाग में। ठीक है, मन में फिर भाई साहब हैरिस ने क्या करा, जैम को जो है जो खाने वाली जैम होती है उसको क्या करा, उसने टमाटो केचप के बॉक्स के ऊपर रख दिया और उसको बिल्कुल कुचल दिया। टमाटो जो है पूरा कुचल गया था, ऐसे उसने रखा था, वो जो टमाटो केचप था ना पूरा फैल गया बैग के अंदर ही। भाई साहब इसी पे आप गुस्सा, फिर उसमें एक और बाधा पड़ गई। उधर से उनका एक डॉग था, उनके घर में डॉग भी था, उनका पालतू पेट होता है, सबके पेट होते हैं अपने अपने। डॉग था, उस डॉग का भाई ऐसा काम था कि हर किसी के कुछ नए काम में टांग बढ़ाना। चलो ठीक है टांगे तो रहा है,
जैसे कुछ लोग की आदत होती है ना, कुछ भी हम नया काम करना शुरू करते हैं तो कुछ लोग पहले ही बोलते हैं भाई तू कर ही नहीं सकता, ये पहले नेगेटिविटी फैलानी स्टार्ट करते हैं। वैसे ही डॉग था, कुछ भी नया करते हैं वो तुरंत आके कुछ भी गलत सलत कर देगा, उनका पूरा काम बिगाड़ देता है। ऐसा वो डॉग था, ठीक है। जब उनकी पैकिंग हुई कंप्लीट, डॉग आया, पैर से मसल दिया उसको अच्छे से, उसके बैक को, ठीक है, पूरा मसल दिया बैक को। ये मतलब पूरी पैकिंग तहस नहस खराब। भाई साहब तीनों को आ गया गुस्सा, दोबारा पैकिंग करने स्टार्ट करो भाई। लास्ट में बहुत सारी लड़ाई झगड़ों, थोड़ी हंसी मजाक के बाद उनकी पैकिंग कंप्लीट हुई। फिर उन्होंने सोचा अरे कुछ रह गया हो, कोई बात नहीं, देख लेंगे इसको एक बार। फिर वो यही सोचकर रात को सोए कि हमने जो भी पैक करा है उनमें से हम कुछ भी भूले नहीं है, हमने सारा कुछ पैक कर चुके हैं, ठीक है, ताकि हमको फ्यूचर में कोई जब ट्रिप पे जाए, हम टूर पे जाए तो हमको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यही सोच को सो जाते हैं अगले दिन के लिए। फिर यहाँ पे कहानी खत्म होती है हमारी, पर्दा गिर जाता है, खत्म कहानी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और हाँ दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, पैकिंग करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, ठीक है दोस्तों।